गाइस स्प्रिट को लेके एक स्ट्रॉन्ग रूमर चल रहा है कि संदीप रेड्डी वाघा प्रभास की आने वाली फिल्म रणवीर कपूर का एक स्पेशल कैमियो प्लान कर रहे हैं। कंफर्म नहीं है लेकिन बस काफी हाई चल रही है। देखो प्रभास की जो इंटेंसिटी है और वांगा सर का जो रॉ स्टाइल है, उस स्पेस में रणवीर कपूर का शॉर्ट अपीयरेंस काफी इम्पैक्टफुल हो सकता है। स्पेस छोटा होगा पर वाइब पूरी फिल्म को एक अलग लेवल पर ले जाएगी। इंडस्ट्री इंसाइडर्स भी इस रूमर को हल्के में नहीं ले रही, इसलिए लोग भी एक्साइटेड है क्योंकि कैमियो वैसा फील दे सकता है जैसे संडे को कोई अचानक क्लोज दोस्त घर आ जाए, घर का मूड अचानक चेंज हो जाए। सिंपल कैमियो बट नोटिसेबल। कैमियो होगा या नहीं होगा ये तो जल्दी पता चलेगा, लेकिन अगर आपको ऐसे ही क्लैम अपडेट और ऑनेस्ट ब्रेकडाउन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं।